लबोकॉफ टैबलेट से खांसी से राहत पाइए। लबोकॉफ एक ऐसी दवाई है जो खांसी के लिए है। इसमें ऐसे तत्व हैं जो खांसी और सर्दी के लक्षण को कम करते हैं। लबोकॉफ सूखी खांसी, धूम्रपान से होने वाली खांसी और एलर्जी से होने वाली खांसी से राहत देता है। लबोकॉफ टैबलेट्स को निर्देश के अनुसार लें। कोई भी दवाई लेने से पहले अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से सलाह जरूर लें। लबोकॉफ टैबलेट्स के साथ खांसी को अलविदा कहें। आसान सांस लें, आसान जीवन जिएं।